नमस्ते दगड़ी, वेलकम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल पहाड़ी नोनी। तो ये है मिनी व्लॉग 11 और अब मैं ये सोच रही हूँ कि डेली ना अपने ये मिनी व्लॉग अपलोड कर ही दूँ गाँव वाले, क्योंकि बहुत लेट हो गया ना। तो बस आज हमारे गांव में इतना ठंडा मौसम हो रखा था, क्योंकि सुबह सुबह बारिश आ गई थी। तो फिर शाम शाम को मैं गई अपने पुराने घर की तरफ और उसके बाद हम गए सड़क में। और सड़क में फिर घूमते फिरते हम आ गए थे अपने घर से, मतलब काफ़ी दूर आ गए थे यार। तो बस यही था मेरे इस मिनी व्लॉग में। ओके, बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।